हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो गाइज आज आप लोगों के लिए फिर से एक नॉलेजेबल वीडियो लेके आ गए हैं। तो आज हमारे साथ है एक्सेल 100 जो कि टीवीएस का आता है, बहुत ही पॉपुलर गाड़ी है। उसका जो है किक में कुछ प्रॉब्लम हुआ है, तो क्या प्रॉब्लम हुआ है वो देखते हैं, चलिए। ओके तो गाइज अभी हम लोगों ने देखा तो एक्सेल 100 का जो किक है उसका स्प्रिंग टूट गया है। तो आप वीडियो में देख सकते हैं, हम जैसे ही इस पर किक मारेंगे तो देखिए ये रिवर्स नहीं जा रहा, मतलब जैसे हम लोग किक मार रहे हैं ये नीचे ही रह जा रहा, वापस नहीं आ रहा। तो इस फॉल्ट को हम लोग अभी सॉल्व करेंगे, चलिए देखते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये नट बोल्ट लगा हुआ है, नट बोल्ट वाला सिस्टम है। तो इसको खोलने के लिए आपको 12 का रिंग रिंच ले लेना है, जो कि देख सकते हैं हमारे पास है। ये देख लीजिए 12 का रिंग रिंच, इससे हम लोग इसे खोलेंगे। ओके तो गाइज किक हटाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 गो स्क्रू है, 1 2 3। इन तीनों स्क्रू को हमें पहले खोलना पड़ेगा। तो चलिए खोलते हैं। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला जो स्प्रिंग है वो टूटा हुआ है। आपको मैं निकाल करके दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं ये टूटा हुआ है। तो गाइस देख सकते हैं इसमें एक फाइबर का बूस लगा हुआ है, तो उसको हम लोग निकालते हैं। देख सकते हैं अब हम लोग जो है स्प्रिंग निकालते हैं। इस तरह रहता है और ये जो टूट गया है देख सकते हैं गाइस, इस तरह से रहता है और ये टूट गया है। ओके तो गाइस इस वाले फैन को लगाने से पहले आप एक चीज़ ध्यान में रखिएगा। ये देख सकते हैं ये वाला जो है ये घाट जो है वो यहाँ पे लगता है, देख सकते हैं गाइस यहाँ पे एक छेदा दिया हुआ है, उस पर लगता है। और करिए ठीक।
तो गाइस वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।